बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अंसर नूर मेडिकल मीडिया। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे और जो बीमार हैं उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको सेहत, तंदुरुस्ती और शिफा अता फरमाए। आज हम एक नए टॉपिक और नई मेडिसिन के बारे में रिव्यू करेंगे कि ये मेडिसिन किस मकसद के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है, इसके कौन कौन से बेनिफिट्स हैं और इसको किस तरह से इस्तेमाल करना है। उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और जो हमारे पुराने व्यूवर्स हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर किया करें ताकि आप जैसे नए दोस्तों को हमारी वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिल सके और उनको फ़ायदा हो सके। तो हम चलते हैं अपनी आज की नई वीडियो की तरफ। आज की जो मेडिसिन है इसका नाम है माइटिका टैबलेट, माइटिका 10 mg। और इसके सॉल्ट की बात करें तो इसमें मॉन्टिलो कास्ट सोडियम है। माइटिका टैबलेट हिल्टन फार्मा की प्रोडक्ट है जो कि एक मल्टीनेशनल फार्मा है। माइटिका 3 स्ट्रेंथ में आती है, माइटिका 4 mg, माइटिका 5 mg एंड माइटिका 10 mg, जिसके बारे में हम आज रिव्यू कर रहे हैं। और माइटिका साशे फॉर्म में भी आता है। माइटिका साशे, माइटिका 4 mg टैबलेट, माइटिका 5 mg टैबलेट ये बच्चों के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है और माइटिका 10 mg अडल्ट्स के लिए औरतों और मर्दों में इस्तेमाल करवाई जाती है। माइटिका किन लोगों में इस्तेमाल करवाई जाती है? माइटिका बेसिकली ये एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है। इसको एलर्जी के तौर पर इस्तेमाल करवाया जाता है। कोई भी किसी भी किस्म की एलर्जी हो, ख़ास तौर पर अस्थमेटिक एलर्जी आपको हो या मौसमी एलर्जी, जैसे मौसम चेंज होने की वजह से जो दमा के मरीज़ होते हैं, सांस अस्थमेटिक के जो मरीज़ होते हैं उन लोगों में सांस की प्रॉब्लम होती है मौसम चेंज होने की वजह से, तो उसके लिए ये इस्तेमाल करवाई जाती है। और उसके साथ साथ जो टीबी के मरीज़ हैं उनके लिए भी माइटिका इस्तेमाल करवाई जाती है। और आपके सांस की नालियों में स्वेलिंग हो जाती है, सोजश हो जाती है, आपकी सांस की नालियों में एलर्जी होती है जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा कफ स्टार्ट हो जाती है या लॉन्ग टाइम आपको कफ हो रही है, लॉन्ग टाइम से आपको खांसी हो रही है, काफ़ी टाइम से आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो उसमें भी मॉन्टिलो कास्ट माइटिका टैबलेट बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव है, बहुत अच्छा काम करती है। लेकिन ख़ास तौर पर जो अस्थमा के मरीज़ है, दमा के मरीज़ है, उनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है जब मौसम चेंज होता है, या इसके अलावा उनको डस्ट एलर्जी होती है या कोई ऐसा खाना खाने में कोई बदपरहेज़ी हो जाती है, या नॉर्मली भी उनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है, बहुत ज़्यादा मसला होता है और साथ साथ उनको तकलीफ़ भी होती है। तो उनके सांस को बहाल करने के लिए, सांस को ठीक करने के लिए, उनकी अस्थमेटिक एलर्जी और उनकी जो सांस की नालियों में स्वेलिंग होती है, सोजश हो जाती है और उनकी नालियों में एलर्जी होती है, उसको ठीक करने के लिए माइटिका एक बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। मैं आपको बता चुका हूँ कि माइटिका 4 mg एंड 5 mg च्यूएबल में आती है बच्चों के लिए। 1 साल से लेकर 18 साल तक के बच्चों के लिए माइटिका साशे, माइटिका 4 mg, माइटिका 5 mg इस्तेमाल करवाई जाती है। जो छोटे बच्चे हैं टैबलेट को च्यू नहीं कर सकते उनके लिए माइटिका साशे हैं उन दिए जाते हैं। और जो बच्चे टैबलेट को च्यू कर सकते हैं या स्वालो कर सकते हैं वो माइटिका 4 mg एंड 5 mg इस्तेमाल करते हैं। 5 साल से लेकर 10 साल तक के बच्चों के लिए माइटिका 4 mg इस्तेमाल करवाई जाती है और 5 साल से लेकर 18 साल तक के बच्चों के लिए माइटिका 5 mg इस्तेमाल की जाती है। माइटिका 10 mg अडल्ट्स के लिए इस्तेमाल करवाई जाती है। दमा या अस्थमा के मरीज़ों के अलावा भी कोई नॉर्मल, अगर आपको जो लोग होते हैं मरीज़ हैं या जिनको खांसी बहुत ज़्यादा छिड़ जाती है और उनकी खांसी ठीक नहीं हो रही, वो किसी बदपरहेज़ी की वजह से या ठंडी चीज़ और खट्टी चीज़ इस्तेमाल करने की वजह से उनकी सांस की नालियों में एलर्जी होना शुरू हो गई है, उनको सांस में प्रॉब्लम हो रही है और उनकी खांसी लॉन्ग टाइम से चल रही है, काफ़ी टाइम से चल रही है और वो ठीक नहीं हो रही, तो उनके लिए भी माइटिका टैबलेट बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव है। माइटिका का इस्तेमाल की बात करें तो ये 1 गोली रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, इसको 2 टाइम नहीं ले सकते। डॉक्टर हमेशा इसकी 1 टैबलेट ही रिकमेंड करते हैं और माइटिका को आपने शाम के टाइम इस्तेमाल करना है, यानी कि आप 5, 6 और 7 बजे तक माइटिका की टैबलेट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह के टाइम आप इसको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि नॉर्मली सुबह के टाइम धूप होती है या मौसम ठीक होता है, अच्छा होता है, तो आपको सांस लेने में इतना ज़्यादा मसला नहीं होता।
शाम के टाइम या रात के वक्त जब आप लेटते हैं तो आपको सांस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इसीलिए डॉक्टर ज़्यादातर आप कह सकते हैं कि 99% शाम के टाइम ही मोंटिलो कास्ट माइटिका टैबलेट इस्तेमाल करने के लिए रिकमेंड करते हैं। माइटिका की पैकिंग की बात करें तो इसमें 14 गोलियों की ये पैक है, और माइटिका की अगर हम प्राइस की बात करें तो ये 400 रुपीज़ का एक पैक है, 400 रुपये का। और माइटिका के अंदर 14 टैबलेट है। ये अस्थमा और दमा के मरीज़ों के लिए बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव है। ये उनके लिए एक तोहफ़ा है, उनके लिए गनीमत है, क्योंकि जिन लोगों में बेचारों को, जिन मरीज़ों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है, क्योंकि सांस ना आने की वजह से उनके सांस की नालियों में बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, उनके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है, और उनको साथ साथ बाद में तकलीफ़ भी होती है। तो उनके लिए माइटिका एक बहुत ही अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसन है। अल्लाह उनको शिफा देगा अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मोंटिलो कास्ट माइटिका को लॉन्ग टाइम के लिए इस्तेमाल करना होता है। ये मिनिमम आप इसको 1 माह के लिए इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जब आपकी सांस की नालियों में एलर्जी हो जाती है तो वो इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होती। आप मिनिमम इसको 1 माह के लिए इस्तेमाल करते हैं, और जो अस्थमा और दमा के मरीज़ हैं उनको लॉन्ग टाइम, लाइफ टाइम के लिए भी इस्तेमाल करवाई जाती है। और इसके साथ साथ जो टीबी के मरीज़ होते हैं उनको भी सांस लेने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी और मसला होता है, तो उनको भी डॉक्टर्स जो है ना 95% आप कह सकते हैं कि लॉन्ग टाइम, लाइफ टाइम इस्तेमाल करने के लिए कहते हैं। लेकिन आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है कोई भी ऐसा कि सांस लेने में, फिर भी अगर माइटिका इस्तेमाल करने के बावजूद भी आपको प्रॉब्लम है कि सांस आपको अच्छी तरह से ठीक नहीं आ रहा, तो आप प्लीज़ आप अपने डॉक्टर से पहले रजू करें, अपने डॉक्टर को चेकअप करवाएं और उसकी मेडिसिन प्रेस्क्राइब करवा कर इस्तेमाल करें। क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना है, ना कि आप लोगों को कोई भी मेडिसिन रिकमेंड करना। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का रिव्यू अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह हम एक नए टॉपिक और नई मेडिसिन के साथ आपकी खिदमत में जल्द हाजिर होंगे। आज के लिए इजाज़त चाहते हैं। खुश रहें, सलामत रहें। अल्लाह हाफिज़।